का पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट ये है कि जब आप शोरूम में जाते हैं गाड़ी बुक करवाने के लिए तो आप उनसे एक बार ज़रूर पूछ लें कि बुकिंग करवाने के बाद अगर इन फ्यूचर आपको जो बुकिंग कैंसिल करवानी पड़े तो आपको रिफ़ंड जो आपका बैलेंस है वो रिफ़ंड होगा या नहीं। कई बार क्या होता है कि हम कुछ रीज़न्स की वजह से हमें गाड़ी की जो बुकिंग है वो कैंसिल करवानी पड़ जाती है, या मार्केट में कोई नई गाड़ी पर आ जाती है जिस वजह से हमें वो गाड़ी अच्छी लगने लग जाती है और पुरानी जो बुकिंग है हमें कैंसिल करवानी पड़ जाती है। आपको पूछना होगा कि आपकी जो बैलेंस है वो आपको रिफ़ंड होगा या नहीं। ये था इसका